Hi everyone, welcome back to my channel AGill Vlog. I hope all my viewers are doing well. ये है हमारे 2021 न्यूयॉर्क सिटी स्नो स्टॉर्म और मैंने सोचा कि अपने व्यूवर्स के साथ शेयर करती हूँ। मैं नेक्स्ट डे बाहर निकली हूँ। मैं उस दिन नहीं निकली बिकॉज़ बहुत सर्दी हवा चल रही थी और ठंड बहुत थी, मैं बीमार नहीं होना चाह रही थी। तो आज मैं निकली हूँ, मैंने कहा कि अपने व्यूवर्स के साथ शेयर करती हूँ। ये देखिए कितनी इंच ऑलरेडी स्नो पड़ चुकी है और इन्होंने साइड पे की है, ऑलमोस्ट 13 इंच तो होगी ये। और काफ़ी सारी गाड़ियाँ जो डंप हुई हुई हैं और लोगों ने थोड़ा क्लीन किया। वो देखें साइड पे कितना हाई एकदम पहाड़ियाँ बन गई छोटी छोटी स्नो की, आइस की। तो बस मैंने ये सोचा कि अपने व्यूवर्स के साथ अपनी वीडियो शेयर करती हूँ। आई होप कि आप ये इंजॉय करें ये शॉर्ट वीडियो स्नो स्टॉर्म की न्यूयॉर्क 2021 की। तो आपको मैं मिलती हूँ अपने चैनल पे। आप सब अपना ख्याल रखें। खुदा हाफिज़, बाय बाय।